આગળ વધીશું, નજર કરીશું સમાચાર સુપરફાસ્ટ પર. ગુજરાતમાં મુખ્યમંત્રી ભૂપેન્દ્ર પટેલની નવી સરકાર રચાયા બાદ નવા મંત્રીઓને ખાતા પણ ફાળવાયા, જેમાંથી કેટલાક મંત્રીઓએ આજે કાર્યભાર સંભાળી લીધો. રાઘવજી પટેલે કૃષિ મંત્રી તરીકેનો ચાર્જ સંભાળ્યો. મંત્રી પદ મળ્યા બાદ ગાંધીનગરમાં મંત્રીઓએ આજે પોતાની ચેમ્બરમાં પ્રવેશ કર્યો. જીતુ વાઘાણીએ પણ પોતાની ચેમ્બરમાં પ્રવેશ કર્યો. તેઓ શિક્ષણ મંત્રી તરીકેનો ચાર્જ બપોરે વિજય મુહૂર્તમાં સંભાળશે. સીએમ ભૂપેન્દ્ર પટેલે લીધી સ્વામિનારાયણ બાગની મુલાકાત. સીએમ ભૂપેન્દ્ર પટેલે લીધા કૌશલેન્દ્ર પ્રસાદના આશીર્વાદ. સાધુ સંતોના આશીર્વાદ બાદ દિવસની કરી શરૂઆત. રાજ્યના મુખ્યમંત્રી ભૂપેન્દ્ર પટેલ ગાંધીનગર સ્થિત અક્ષરધામની મુલાકાતે સીએમએ ભગવાન સ્વામિનારાયણના દર્શન કરી રાજ્યની સુખાકારી માટે પ્રાર્થના કરી. આજે રાજકોટ મહાનગરપાલિકાની સામાન્ય સભા. સભામાં 18 કોર્પોરેટરોના 40 જેટલા પ્રશ્નો રજૂ થયા. કોંગ્રેસ તૂટેલા રોડ રસ્તા મુદ્દે અધિકારીઓ પર હલ્લો બોલવાના મૂડમાં. રાજકોટ ઉપલેટા એપીએમસીની ચૂંટણી યોજાઈ, જેની આજે મતગણતરી. એપીએમસીમાં 10 ખેડૂત બેઠક અને 2 ખરીદ વેચાણ બેઠક માટે મતદાન કરવામાં આવ્યું હતું. તેલના ભાવને લઈને મહત્વના સમાચાર. ખાદ્યતેલના ભાવમાં ફરી થયો વધારો. 3 દિવસમાં સિંગતેલમાં 20 વધારો. કપાસિયા તેલમાં 40 વધારો. પામોલીન તેલમાં 2 દિવસમાં 15 વધારો ઝીંકાયો. કપાસિયા તેલનો ડબ્બો 2,365 થી 2,415 ના ભાવે વેચાતો હતો, જે વધીને 2,405 થી 2,455 રૂપિયા થયો. સિંગતેલના ડબ્બામાં 20 વધતા 2,535 થી લઈને 2,585 રૂપિયા સુધીના સોદા થયા. માર્કેટયાર્ડમાં મગફળીનો મણનો ભાવ 1,150 થી 1,400 રૂપિયા, જ્યારે કપાસનો મણનો ભાવ 1,000 થી 1,300 રૂપિયામાં થયો. 1200 બેડ સિવિલ હોસ્પિટલ ફરી કાર્યરત થઈ. બાળ અને મહિલા ગાયનેક સારવાર માટે પૂર્વવત શરૂ કરવામાં આવી. ત્રીજી લહેરની આશંકા છે, પરંતુ લોકો વેક્સિન લે અને ત્રીજી લહેર ટાળે તેવું ડોક્ટર રાકેશ જોશીએ જણાવ્યું. સુરતમાં ગણેશ વિસર્જન પહેલા તંત્ર એલર્ટ. તાપી નદીમાં તમામ કિનારા સીલ કરવામાં આવ્યા. તાપી નદીએ પોલીસ બંદોબસ્ત ગોઠવાશે. સરદાર સરોવર ડેમની સપાટીમાં વધારો. 24 કલાકમાં 25 સેન્ટીમીટરનો વધારો. ઉપરવાસમાંથી 35,753 ક્યુસેક પાણીની આવક. નર્મદા ડેમની સપાટી 121.31 મીટર થઈ. હાલ નર્મદા ડેમ 60% ભરાયો. રાજ્યમાં 24 કલાકમાં 80 તાલુકાઓમાં વરસાદ. 19 તાલુકામાં 1 ઇંચથી વધુ વરસાદ. ઘોઘા અને ભાવનગરમાં 2.5 ઇંચ જેટલો વરસાદ. ધોરાજી વાગરામાં 2.5 ઇંચ વરસાદ. કુતિયાણા અને સંખેડામાં 2 ઇંચથી વધુ વરસાદ. દ્વારકાનો મેઢા ક્રીક ડેમ ઓવરફ્લો. 15થી વધારે ગામો માટે જીવાદોરી સમાન છે ડેમ. ભાણવડ રાવલ સહિતના ઉપરવાસના વિસ્તારમાં પડેલા ભારે વરસાદને કારણે મેઢા ક્રીક ડેમ ઓવરફ્લો. સૌરાષ્ટ્રના બીજા નંબરનો ભાદર 1 ડેમ 80% ભરાયો. ભાદર 1 ડેમની સપાટી 31.20 ફૂટ પર પહોંચી. ભાદર 1 ડેમની કુલ સપાટી 34 ફૂટની છે. નિશાળવાળા ગામડાઓને એલર્ટ આપવામાં આવ્યું. નદીના પટમાં અવર જવર ન કરવાની સૂચના અપાઈ. ગોંડલ, જેતપુર, જામકંડોરણા, ધોરાજી સહિતના 22 ગામોને અપાયું એલર્ટ. રાજ્યમાં 5 દિવસ સાર્વત્રિક વરસાદની આગાહી. ઉત્તર અને મધ્ય ગુજરાતના 19-21 તારીખ સુધીમાં ભારે વરસાદનું હવામાન વિભાગનું અનુમાન. 20 અને 21 માછીમારોને દરિયો ન ખેડવાની સૂચના. દાહોદ, પંચમહાલ, અરવલ્લીમાં હળવાથી ભારે વરસાદની આગાહી. મહીસાગર, મહેસાણા, પાટણ અને અમદાવાદ જિલ્લામાં પણ હળવાથી ભારે વરસાદની આગાહી. સર્ક્યુલેશનને કારણે ગુજરાતમાં રહેશે સારો વરસાદ. ભરૂચમાં રોડ બનાવવાનો નવો વર્લ્ડ રેકોર્ડ નોંધાયો. ભરૂચના મનુબર, સાપા, પાદરા રોડના ભાગ પર 24 કલાકમાં 2 કિલોમીટર લાંબા રસ્તાનું નિર્માણ કરાતા રેકોર્ડ નોંધાયો. રોડનું નિર્માણ કરી રહેલા કોન્ટ્રાક્ટર દ્વારા ગત ફેબ્રુઆરી મહિના દરમિયાન આ રેકોર્ડ નોંધવામાં આવ્યો હતો, જેને હાલ ગોલ્ડન બુક ઓફ વર્લ્ડ રેકોર્ડ દ્વારા માન્ય રખાયો. સતત 24 કલાક સુધી પેવમેન્ટ ક્વોલિટી, કોન્ક્રીટ મશીન વડે પ્લાનિંગ અને સંવાદિતા સાધીને કામગીરી શક્ય બની, જેના માટે તેની વર્લ્ડ રેકોર્ડમાં નોંધ લેવાઈ. દેશની રાજધાની દિલ્હી અને આર્થિક રાજધાની મુંબઈ વચ્ચે નિર્માણ પામી રહેલા ગ્રીનફિલ્ડ એક્સપ્રેસ હાઈવેની કામગીરીનું કેન્દ્રીય પરિવહન મંત્રી નીતિન ગડકરીએ નિરીક્ષણ કર્યું. ભરૂચની નર્મદા નદી પર એક્સ્ટ્રા ડોટ કેબલ બ્રિજ બની રહ્યો છે, ત્યારે નીતિન ગડકરીએ બ્રિજની પણ મુલાકાત લીધી. આગામી 2023 સાલ સુધીમાં એક્સપ્રેસ હાઈવેનું લોકાર્પણ કરી દેવાનું આયોજન. સમાચાર સુપરફાસ્ટમાં આગળ જોઈશું અન્ય સમાચારો. હાલ રોકાઈશું એક વિરામ માટે. મુલાકાત લીધી. કાર્યકરોને કહ્યું કે ચિંતા ના કરો અને ઉત્સાહ સાથે કામ કરો. હું બોટાદનો મંત્રી છું અને બોટાદમાં મને પૂછ્યા વગર કામ કરવાની કોઈની તેવડ નથી. અમદાવાદ મહાનગરપાલિકાની 2 બેઠક પેટા ચૂંટણી. ઇસનપુર બેઠક પર ભાજપે ઉમેદવાર જાહેર કર્યા. ગૌતમ પટેલના પુત્ર મૌલિક પટેલ ભાજપના ઉમેદવાર. ચાંદખેડા બેઠક પર રીટાબેન પટેલ ભાજપના ઉમેદવાર. આવતીકાલે ફોર્મ ભરવાનો અંતિમ દિવસ. 3 ઓક્ટોબરે પેટાચૂંટણી માટે થશે મતદાન.
उपलेटा मार्केटिंग यार्ड की चूंटनी योजाई, खरीद वेचाण 245 उम्मीदवारों, जारे खेडूत बैठक 468 मतदारों कर्युं मतदान। 18 सप्टेम्बरे मतगणतरी बाद जाहिर थशे परिणाम। 16 चार बैठक पहला ज बिनहरीफ जाहिर। ओखा नगरपालिका की चूंटनी माटे भराया उम्मेदवारी पत्र। 9 वोर्ड की 36 बैठकों माटे प्रभुभा माणिक की आगेवानी में भाजपा तमाम उम्मेदवारों फॉर्म भरया। कांग्रेस अने आप पण मैदान में। नवा मंत्रिमंडल बाद कांग्रेस प्रदेश प्रमुख अमित चावड़ा भाजप पर प्रहार। मात्र मान्यताओं ने स्थान अपायो होवानो कांग्रेस नो दावो। कहू भाजपा सक्षम सीनियर मंत्री बनया, आंतरिक विवाद नो भोग। अमित चावड़ाए भाजप में जूथवाद मुद्दा ने छंछेड़ियो। कहू भूतकाल में आनंदीबेन सरकार ने उतलावा अमित शाह ग्रुपे काम कर्यू, आज आनंदीबेन पटेल और सी आर पाटिल ग्रुपे हिसाब कर्यो बराबर। निष्फळताना पुरावा स्वरूपे मंत्रीओ राजीनामा आपवा पड्या होवानो पण चावड़ानो दावो हतो। गुजरात माटे वधु एक गौरवना समाचार। स्वास्थ्य अंगे गुजरात ने मळ्या वधु 5 पुरस्कार। 3 एनक्यूएस एवोर्ड, 2 लक्ष्य एवोर्ड मळ्या। केंद्रीय आरोग्य मंत्री मनसुख मांडविया हस्ते सन्मान। गुजरात में रसीकरण अंगे रेकॉर्ड। वेक्सिनेशन में गुजरात देश में अग्रिम हरोल में। राज्य में अत्यार सुधी में 5.5 करोड़ थी वधु ने रसी अपाई। 3 करोड़ 93 लाख थी वधु लोगों ने पहलो डोज अपायो। 1 करोड़ 57 लाख 74 हजार थी वधु लोगों ने बन्ने डोज ले लीधा। राज्यना पूर्व मुख्यमंत्री विजय रूपाणीए राजकोट भाजपना ज बुथवाली अने इंचार्जना सम्मेलन में हाजरी आपी। कहू हूँ आजे पण सीएम छू, गई काले पण सीएम हतो ने आवती काले पण कॉमन मैन ज रहेवानो। अमदावाद महानगरपालिका महत्व निर्णय। एएमटीएस बीआरटीएस में वैक्सीन वगर नहीं मिले प्रवेश। कांकरिया रिवरफ्रंट लाइब्रेरी स्विमिंग पूल माटे निर्णय। जिमखाना सिटी सिविक सेंटर में रसी वगर प्रवेश बंद। 20 सप्टेम्बर सोमवार थी नियम लागू थशे। 18 वर्ष थी मोटा लोग माटे प्रथम डोज लीधेलो फरजियात। बीजा डोज की पात्रता होवा छता रसी न लीधी होय तो प्रवेश नहीं। देश की प्रथम हेरिटेज सिटी अमदावाद ने मळशे मजबूत सुरक्षा। विश्वास प्रोजेक्ट हेठळ शहर में कैमरा व्याप वधारवामां आवशे। समग्र शहर की कंट्रोल रूम की नजर राखवामां आवशे। विविध प्रोजेक्ट हेठळ पहेलाथी ज अमदावाद में घणा सीसीटीवी कैमरा की गोठवण छे, पण हवे विश्वास प्रोजेक्ट हेठळ नवा सीसीटीवी पॉइंट द्वारा आ सुविधाओ आगळ वधशे। बिस्मार रस्ताओं ने लई पोरबंदर जिला कांग्रेस नो अनोखो विरोध। कांग्रेस सरकार विरोधी सूत्रोच्चार करी विरोध कर्यो। शहरना अनेक विस्तार में रस्ताओं की हालत छे बिस्मार। सूरत क्राइम ब्रांच ने पिपलोद में कुटनखाना पर रेड। न्यूज हेडलाइन ना प्रायोजक पेट सफा आयुर्वेदिक चूर्ण। पेट सफा हर रोग दफा। न्यूज हेडलाइन ना प्रायोजक पेट सफा आयुर्वेदिक चूर्ण। पेट सफा हर रोग दफा। वेलकम बैक। पीएम मोदी ना जन्मदिवसे रसीकरण नो बन्यो महारेकॉर्ड। देश में एक मिनिट में 28,000 डोज अपाया। देश में एक दिवस में 2.5 करोड़ थी वधु डोज अपाया। एक सेकंड में 466 डोज आपवामां आव्या। बिहार में सौथी वधारे 29.38 डोज आपवामां आव्या। देश में चौथी वक्त दैनिक डोज की संख्या 1 करोड़ थी वधु। गुजरात में 22,15,027 रसीना डोज अपाया। गुजरात कांग्रेस अमदावाद सहित 8 महानगरों में कोविड न्याय यात्रा 21 सप्टेम्बर थी प्रारंभ करशे। न्याय यात्रा में प्रदेश 40 आगेवानों जोड़शे। दरेक वोर्ड में 50 जेटला कार्यकर्ताओं और आगेवानों साथे मीटिंग कराशे। जीएसटी बैठक में लेवाया महत्वना निर्णयों। केटलीक जीवनरक्षक दवाओं ने जीएसटी में राहत। 2 मोंघी दवाओं जोलगेन्स में विल्टेप्सो ने मुक्ति आपवामां आवी। कैंसर संबंधित दवाओं पर जीएसटी 12% थी 5% घटाड़ायो। रेमडेसिविर पर 5% जीएसटी लागशे। फूड डिलीवरी एप थी खावानू मंगावा पर वधारे टैक्स नहीं। कोरोना की दवा ने 31 डिसेम्बर 2021 सुधी छूट। मालवाहनों की नेशनल परमिट फी ने जीएसटी में मुक्ति। बायोडीजल पर जीएसटी घटाड़ी 12% થી 5% करायो। अमदावाद में वधु एक वक्त रिक्षा चालकों स्टंट नो वीडियो वायरल थयो। आ वीडियो हाथीजण सर्कल पर होवानू कहेवाई रह्युं छे। सवाल ए छे कि वारंवार थता आवा स्टंट पर पूर्ण विराम क्यारे मुकाशे। अंबाजी में भादरवी पूनम नो मेळो रद्द करायो, तेम छतां यात्रिको नो धसारो चालू। तो बीजी तरफ केटलाक यात्रिको डीजे साथे आवी पहोंच्या अने डीजे ना ताले झूमता देखाया, साथे सोशियल डिस्टन्स ना उड्या धजागरा। गर्भवती महिला ने प्रसव पीड़ा थता 1.5 किलोमीटर खाटला में उचकी ने 108 सुधी लई जवामां आवी। नमरा फड़िया में 108 जई शके तेवी स्थिति नथी।
अमदावाद दक्षिण पश्चिम जोन सीवाय विस्तारों में प्रोपर्टी टैक्स 2021-22 वर्ष बिलो की वहेंचनी दौर शुरू 30,000 की वधु बिलो की वहेंचनी करायो दावो। पानी की टाँकी में डूबी जता 2.5 वर्ष मासूम नु मौत। अंबाजी बंदोबस्त में रोकायेली पुलिसकर्मी माता मासूम ने पियर में मूकीने गई थी दरमियान बनी घटना। परिवार में शोक नो माहौल। अंबाजी नजीक वाहन अड़फेटे 3 पदयात्रियों मौत निपजा। राणपुर विस्तार की घटना अजाण्या वाहन चालके टक्कर मारी ने फरार थई गयो। 2 युवक और एक युवती मौत थी परिवार में शोक। गोंडलना घोगावदर रोड पर खानगी ट्रावेल्स बस पलटी खाई जता ड्राइवर सहित 40 लोगों ने पहुंची इजा। तमाम इजाग्रस्तों ने राजकोट खसेड़ाया। केटलाक यात्रिको पितृ कार्य करवा प्राची जता हता त्यारे अकस्मात नड्यो। सामान्य बाबते करवामां आवी युवक की हत्या। सिद्धसर गाम में चुस्त पुलिस बंदोबस्त गोठवामां आव्यो। हत्या करीने आरोपी फरार थई जता पुलिसे हाथ धरी शोधखोळ। जेतपुर में व्याजखोरो बन्या बेफाम। भाजप प्रमुख ना भत्रीजा ने ढोर मार मारवामां आव्यो। स्थानिक तंत्र आ अंगे योग्य पगला ले तेवी मांग कराई। 2.5 लाख रूपया चूकवी दीधा होवा छता पठाणी उघराणी करता होवानो आक्षेप। 2.5 लाख 10% व्याजे लीधा हता जे हवे 15 लाख की मांगणी करी व्याजखोरोए मार मार्यो होवानो आक्षेप। असमना तेजपुरना विश्वनाथ जिल्लाथी 70 किलोमीटर दूर पोताना पिता साथे परीक्षा आपवा गयेली विद्यार्थिनीने परीक्षा आपवा न देवाई। फक्त शॉर्ट्स पहेरवाना कारणे परीक्षा सेंटरमां विद्यार्थिनीने दाखल न थवा देवाई। परीक्षा अधिकारीए विद्यार्थिनीना पिताने पेन्ट खरीदवानुं कहेता पिता 8 किलोमीटर दूर पेन्ट खरीदवा गया हता। जो के त्यां सुधीमां परीक्षा आपवानो समय वीती चूक्यो हतो। विद्यार्थिनीए शिक्षण मंत्रीने करी रजूआत। देशमां आईआरसीटीसीनी क्रूज सेवा शुरू थशे। क्रूजनी पहली यात्रा मुंबईथी शुरू। 100 यात्री क्रूज पर सवार जेनुं संचालन आईआरसीटीसी करशे। क्रूज मुंबईथी गोवा जशे। क्रूजमां 2,000 यात्रिको माटेनी सुविधा। जम्मू कश्मीरमां महबूबा मुफ्ती एकवार फरी विरोधीओना निशाना पर। महबूबाए सेना अने आतंकीओनी साथे एकबीजानी तुलना करता विवाद छेड़ाई गयो जेने लईने बीजेपीए महबूबा मुफ्तीनी निंदा करी। यूनियन मिनिस्टर नितिन गडकरीए कह्युं के तेओए कोविड समयमां एटला भाषण आप्या के दुनियाना अलग अलग देशोमां जेने लईने आजे यूट्यूबथी 4 लाख रूपया मळी रह्या छे। आ क्रेडिट आखी टीमनी छे। ओडिशाना मयूरभंजमां एक हाथी रहेणाक विस्तारमां घुसता आतंक मची गयो। केटलाय घरो तबाह कर्या। वन विभागे भारे जहेमत बाद जंगल तरफ तेने रवाना कर्यो। उत्तर प्रदेश अलीगढ़ में वीजड़ी तार की झपेट में आता 2 लोगों मौत। एक ट्रक वीजड़ी थांभला साथ अथड़ाता तार नीचे पड़ता सड़क पर पसार थनार 2 लोग तार की झपेट में आया। मुंबई में महिलाओं ने वैक्सीन लगवा खास व्यवस्था करवामां आवी। बीएमसी रसीकरण कैम्प में महिलाओं की जोवा मळी मोटी भीड़। पुरुषों की सरखामणीए महिलाओं वैक्सीनेशन ओछू होवाथी मुहिम शुरू कराई। हैदराबाद में एक केमिकल गोडाउन में आग लागी। शॉर्ट सर्किट ने कारण आग लागी। फायर ब्रिगेडे भारे जहमत बाद आग बुझावी कोई जानहानि नहीं। मुंबई थी कांदीवली में रिक्शाए एक वृद्ध ने टक्कर मारी। घटना सीसीटीवी में कैद थी। वृद्ध नु सारवार दरमियान मौत निपजू। पंजाबना लुधियाणा में खानगी हेलिकॉप्टर सेवा की शुरूआत। दावो करायो के फक्त लुधियाणाना लोको माटे न फक्त पर्यटन थी फायदो थशे परंतु वेपार माटे पण महत्वनु पगलू छे। केन्द्रीय मंत्री पीयूष गोयल सूरत में आयोजित दक्षिण गुजरात चेम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री कार्यक्रम में सामिल थया। टेक्सटाइल सेक्टर ने देश नु सौथी वधु रोजगार आपनार सेक्टर कह्युं। यूपी ने हरियाणा थी जोड़ना ईस्टर्न पेरिफेरल एक्सप्रेस वे पर नजर रखवा गाजियाबाद में हाईटेक कंट्रोल रूम बनावा आव्यो। ट्रायल माटे एक्सप्रेस वे पर नजर रखाई रही है। 135 किलोमीटर लांबो है ईस्टर्न पेरिफेरल एक्सप्रेस वे। छत्तीसगढ़ केटलाय विस्तारों में मुशळधार वरसद ने कारण लोगों की हालत कफोड़ी थी। शहरों में घूंटण समा पानी भराई गया। लोगों एकमात्र सहारो बनी बोट। भोजन और पीवाना पानी की तकलीफों उभी थी। पहाड़ धसता चंडीगढ़ मनाली हाईवे बंद करवामां आव्यो। दुर्घटना समय सड़क ने पहोळी करवानुं काम चाली रह्युं हतुं। तेज समय पहाड़ों काटमाळ झरणा तरफ पड़ा जो कि हाईवे जाम थई गयो। छत्तीसगढ़ केटलाय जिल्लाओं में भारे वरसाद ने कारण मुसीबत। बिलासपुर में एक पुल पानी में गरकाव थतो जोवा मळ्यो जेने लईने बंने तरफ नो वाहन व्यवहार ठप थयो। ओडिशा में मुशळधार वरसद ने कारण केटलाय विस्तारों में पूर की स्थिति। सौथी वधारे असर मयूरभंज जिल्ला में जोवा मळी तो सोनो नदी जलस्तर में पण वधारो। नदीनी आसपासना केटलाय विस्तारों पाणी में डूबी गया तो केटलाय घरों में पाणी भराई गया। राहत और बचाव टीमों ने उठावी पड़ी घणी जहमत। उत्तर प्रदेश में भारे वरसाद ने कारण तबाही। आगामी 3 दिवस में भारे वरसाद एलर्ट जोता सीएम योगीए तमाम स्कूल और कॉलेजों बंद रखवाना आदेश आप्या। देश में कोरोना केस में सतत घटाड़ो। छेल्ला 24 कलाक में 34,403 नवा केस नोंधाया तो 420 दर्दियों मौत निपजा। 37,950 दर्दियों थया रिकवर। केरल में कोरोना केस में घटाड़ो। छेल्ला 24 कलाक में 23,260 नवा केस नोंधाया तो सामे 131 लोग जीव गुमाव्यो। राज्य में कोरोना 1,89,000 एक्टिव केस।
महाराष्ट्र में कोरोना ना नवा 3,586 केस नोंधाया। छेल्ला 24 कलाक में 67 दर्दियों मौत ने भेट्या। महाराष्ट्र में हाल कोरोना ना 52,000 थी वधु एक्टिव केस। कर्नाटक में 1,000 थी वधु नवा केस नोंधाया। 18 दर्दियों ना मौत निपजा। कर्नाटक में हाल 15,000 थी वधु एक्टिव केस। तमिलनाडु में कोरोना ना 1,669 नवा केस नोंधाया। 17 दर्दी ना मौत निपजा। तमिलनाडु में हाल 16,000 थी वधु एक्टिव केस। राजधानी दिल्ली में कोरोना 55 नवा केस नोंधाया। छेल्ला 24 कलाक में 1 दर्दी नुं मौत। दिल्ली में हाल 407 एक्टिव केस। विश्व में कोरोना वायरस ना कुल 22,83,00,000 थी वधु केस। अत्यार सुधी में 46,92,000 थी वधु लोगों ना मौत। तो 20,49,00,000 थी वधु लोगों थया रिकवर। अमेरिका में कोरोना वायरस ना कुल 4,27,00,000 थी वधारे केस नोंधाया। अत्यार सुधी में 6,90,000 थी वधु लोगों ना मौत। 3,24,00,000 थी वधु लोगों ए आपी कोरोना ने मात। ब्राजील में कोरोना वायरस ना कुल 2,11,00,000 थी वधु केस। 5,89,000 थी वधु लोगों ना मौत। 2 करोड़ थी वधु लोगों थया रिकवर। रशिया में कोरोना वायरस ना कुल 72,34,000 थी वधु केस। कोरोना ने कारण 1,96,000 थी वधु लोगों नो जीव गयो। 64,69,000 थी वधु लोगों ए आपी कोरोना ने मात। समाचार सुपरफास्ट में अत्यारे बस आटलू ज। आप जोता रहो न्यूज 18 गुजराती। नमस्कार।